अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप यू ऑल आर फाइन। ठीक होंगे आप सब। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज एक बार फिर एक नई रेसिपी के साथ आपके साथ आज हम बना रहे हैं चिकन कोरमा। तो उसके लिए जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ेगी वो है चिकन, योगर्ट, अनियन, ये है आपका जिंजर गार्लिक, ये मेरे घर का बना हुआ मसाला है जो मैं निहारी और कोरमे के लिए बना के रखती हूँ। ये हैं खड़े मसाले, ये नमक, धनिया और मिर्च। मैंने पहले दिन रेसिपी में आप लोगों को बताया था कि मैं कोरमे में हल्दी यूज़ नहीं करती। स्टोव मैंने ऑन कर दिया है, चूल्हा मैंने तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे प्याज, जिसे हमने लाल करके निकालना है। इसे हमने क्रिस्पी रेड ब्राउन करना है, गोल्डन ब्राउन जो प्याज का कलर होता है, हम बिल्कुल उस तरीके से इसको करेंगे और उसे हमने पीसना है बाद में। स्टोव को तेज कर लेते हैं। मैंने बिल्कुल स्लो स्टोव रखकर ऑयल गरम किया था क्योंकि मुझे कैमरास वगैरह सेट करने थे। कटिंग मैंने आज पहले से करके रखी थी क्योंकि फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, फिर बहुत प्रॉब्लम होती है। कल इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि कुछ डिफरेंट लेकर आए, एशियन कुजीन के अलावा कुछ अलग बनाएं, या हो सकता है कल कुछ मीठा बनाऊं। डिपेंड्स के क्या डिसाइड होता है। फिलहाल तो आज की रेसिपी जो है वो है कोरमे की। आज वैसे मैंने नान भी सोचे हैं बनाने के लिए। मैं कोशिश करूंगी कि नान अगर मैं बना सकी आज तो बनाऊं, क्योंकि कोरमा बन रहा है तो कोरमे के साथ नान ज़रा अच्छे लगते हैं। हाँ तो जी, प्याज हमारी हो गई है लाल, और चिकन को मैंने अंदर डाल के, क्योंकि ये जमा हुआ था तो इसलिए इसे मैंने अंदर डाल के हल्का सा पानी रख दिया था ताकि छींटें कम उड़े। अभी इसको मैं एक बार फिर ढक दूंगी ताकि जो है वो ये सॉफ्ट हो जाए और अलग हो जाए। फिर इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। दही हमने थोड़ा प्याज में शामिल किया और बाकी के दही में हमने सारी मसाले जो थे वो ऐड कर दिए हैं। चिकन हमारी अभी रखी हुई है हमने स्टोव पे, थोड़ी सॉफ्ट हो जाए तो फिर मैं इसमें अपने ये दही के साथ जो मसाले हैं मैं वो शामिल करूँगी और फिर इंशाल्लाह इसकी हम भुनाई शुरू करेंगे। इसको हमने ना तो बहुत ज़्यादा पानी डालना है और ना ही इसे हमने बहुत ज़्यादा पकाना है ढक के। बस ये इस वक्त जितना हमने ढकना था ढक दिया। अब इसको मैंने मसाले डाल के और सिर्फ भूनना है, और ये भूनते भूनते ही हमारे जो चिकन है वो इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा। ये मैंने दही और मसाला चिकन में ऐड कर दिया है। अब इसे हम भून लेंगे।
चिकन अभी अलग हुई नहीं है, ये नरम हो गई है, ये आप देख सकते हैं ये सॉफ्ट होनी शुरू हो गई है। अब जितनी देर में हमारा मसाला भुनेगा चिकन साथ साथ भुनती जाएगी और हमारा कोरमा जो है वो साथ साथ रेडी होता जाएगा। जहाँ जिस पॉइंट पर हमें लगेगा कि इसमें हमें हल्का सा पानी डालना चाहिए तो हम छींटा लगाएंगे और साथ साथ इसे भूनते भी जाएंगे। खुशबू माशाल्लाह बहुत मज़े की आ रही है। मैं इसमें ज़ोर नहीं लगा रही हूँ बिल्कुल भी, क्योंकि ये चिकन है और ये फ़ौरन बिखर जाएगा। तो इसलिए मेरी कोशिश यही है कि ये मसाले में पकते पकते ही खुद ही अलग हो जाए, फिर हम इसे आराम से भून लेंगे। चिकन हमारा अलग होना शुरू हो चुका है ये, और अच्छे से मसाला भुनना भी शुरू हो गया है। और देखें, मैं जो आपको बता रही थी दही का, ये दही देखें इस तरीके से दानेदार टेक्सचर बनता है दही का। दही ऐसे डालने से ये देखें, आपने देखा होगा देग का जो कोरमा होता है, मैं आपको करीब ला के दिखाती हूँ। जो देग का कोरमा होता है उसका मसाला इसी तरीके से बना होता है। दानेदार जायका मसाला होता है, वो देखने में भी खूबसूरत लगता है। ये आ रही है। मैं इसमें ज़ोर नहीं लगा रही हूँ बिल्कुल भी, क्योंकि ये चिकन है और ये फ़ौरन बिखर जाएगा। तो इसलिए मेरी कोशिश यही है कि ये मसाले में पकते पकते ही खुद ही अलग हो जाए, फिर हम इसे आराम से भून लेंगे। चिकन हमारा अलग होना शुरू हो चुका है ये, और अच्छे से मसाला भुनना भी शुरू हो गया है। और देखें, मैं जो आपको बता रही थी दही का, ये दही देखें इस तरीके से दानेदार टेक्सचर बनता है दही का। दही ऐसे डालने से ये देखें, आपने देखा होगा देग का जो कोरमा होता है, मैं आपको करीब ला के दिखाती हूँ। जो देग का कोरमा होता है उसका मसाला इसी तरीके से बना होता है। दानेदार जायका मसाला होता है, वो देखने में भी खूबसूरत लगता है। मसाला हमारा भुनना शुरू हो चुका है। देखिए मसाले ने तेल छोड़ दिया है। और मैंने आपको एक टिप बताई थी कि मसाला जब भुनने लगता है तो हमें कैसे पता चलता है कि अब मसाला भुन गया है, या हमारी जो वालदा या हमारी नानी दादियाँ होती हैं उन्हें कैसे पता चलता है कि जी हाँ मसाला भुन गया है। एक तो जाहिर है कि पकाते पकाते एक्सपीरियंस हो चुका होता है, एक तो ये भी वजह है। दूसरी वजह ये कि कैसे पता चल जाता है कि ये जब तेल आपका मसाले को छोड़ दे और तेल के ऊपर एक लेयर जमने लगे। जब तेल के ऊपर एक लेयर जमने लगती है तो इसका मतलब है कि आपका मसाला जो है वो मसाले की भुनाई बिल्कुल
ठीक से हो रही है। अभी इसे हम भून लेते हैं। फिर जो ये हमने प्याज और दही को अलग निकाल के रखा था, इसे हम ग्राइंड कर लेंगे और फिर उसके बाद इसे हम इसमें डाल के दम दे देंगे कोरमे में। अच्छा, एंड पर ये जो मैंने प्लेट में मसाला बचा के रखा हुआ है हल्का सा, इसको क्या करेंगे, जब हम प्याज और दही डालकर कोरमे को दम देंगे तो हम ऊपर से हल्का सा मसाला इसमें छिड़क देंगे और उसके बाद उसको दम देंगे। ठीक है। आप अब कच्चे मसाले की नहीं आती उसमें, अगर आप ये समझ रहे हैं कि कच्चे मसाले की आएगी तो कच्चे मसाले की नहीं आती। हल्का से इसमें मैं पानी छिड़क रही हूँ क्योंकि मसाला जो है वो बिल्कुल खुश्क हो चुका है और चिकन बिल्कुल अलग होके भून चुका है। तो अब हम हल्का सा छींटा देके इसको भूनते जाएंगे। तो मसाले में कच्चेपन की बिल्कुल भी नहीं आएगी जब हम उसे ऊपर से छिड़क के दम देंगे, क्योंकि एक तो उसकी क्वांटिटी ज्यादा नहीं होती, दूसरे ऊपर से छिड़कते सिर्फ इसलिए हैं कि कोरमे की जो खुशबू होती है ना मसाले की, वो बड़ी अच्छी से दम के अंदर जो है ना वो, क्योंकि ये जो मसाला हमने डाला है इसमें ये तो भून चुका होता है अच्छी तरीके से, तो वो वाला जो मसाला हम डाल के दम पे रखते हैं ना और उस वक्त हम हल्का सा इसको छिड़कते हैं तो उसका टेस्ट अलग आता है। बहुत अच्छा से एक टेस्ट डेवलप होता है ऊपर से मसाला छिड़कने के बाद। मसाला तकरीबन हमारा कोरमा जो है वो भुनने लगा है। तो अब मैं क्या करूंगी कि मैं प्याज को ग्राइंड कर लूंगी ग्राइंडर में डाल के। ये प्याज हमने पीस ली है। ये बिल्कुल देखें बारीक नहीं हुई है, ये दरदरी पिसी हुई है। अगर आपको नजर आ रही हो तो ये बहुत बारीक हमने नहीं करनी है, इसे हमने बिल्कुल दरदरा ही रखना है। इसे हम भून लेंगे अच्छे से। ये तेल हमारा ऊपर आ गया है, तेल पर लेयर भी जमने लगी है। अब इस पॉइंट पर हम हल्का सा इसमें चेक कर लेते हैं कि हमें नमक कैसा लगता है। बिल्कुल ठीक, इसमें कुछ ऐड करने की जरूरत नहीं है हमें, बस इसको ऐसे ही अब हम दम दे देंगे। कोरमा हमारा हो चुका है रेडी। अब इसमें हम ऐड करेंगे ये पिसी हुई प्याज और जो मसाला हमने उठा कर रखा था, ये पिसी प्याज डालेंगे और प्लेट में जो मसाला है इसे हम ऊपर से हल्का सा दम देते हुए बुरक देंगे बस, और सालन को दम दे देंगे। देखें कोरमे की शक्ल, मसाला किस तरह से दरदरा बना हुआ है। जग में जो पेस्ट हमारा थोड़ा रह गया है, इसे हम हल्का सा पानी इसमें डाल के हिला के और इस कोरमे में डाल देंगे। ये मसाला मैंने लेके और इस पर हल्का सा बुरक दिया है और इसे मैं अब दम दे दूंगी और कोरमा हमारा तैयार हो चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, आप कोरमे की शक्ल देख सकते हैं। बहुत खूबसूरत, बहुत यमी। चूल्हा बिल्कुल धीमा कर देंगे। मसाला हमने डाल दिया है, इस पर अब हम ढक्कन ढक देंगे। मैंने ढक्कन ढक दिया है। कोरमा हमारा रेडी हो चुका है।